ओके, सो इन दिस वीडियो आई विल बी डिस्कसिंग द लास्ट थिंग अबाउट द एओर्टा, जो मैंने पहले नहीं डिस्कस किया था, बट दैट शुड बी डिस्कस ताकि इसकी ये कंप्लीट हो सके डिस्कशन इसकी। हमारे पास एओर्टा में क्या होता है, नाउ लुक, एओर्टा जो है ना इज डायरेक्टली रिलेटेड विद योर लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। सो जो चीज़ वेंट्रिकल में होंगी ना, लेफ्ट वेंट्रिकल में, वही जो है ना एओर्टा में भी हो रही होती है, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे जो ब्लैक लाइन ड्रॉ किया ना, बेसिकली शोइंग यू द एओर्टिक चेंजेस, ठीक है। हमारे पास क्या होता है, जैसे ही माइट्रल वाल्व ओपन होगा ना, ठीक है, ये रहा माइट्रल वाल्व, ये जैसे ही ओपन होगा ब्लड विल गो इनटू दिस एओर्टा। तो अब ये ओपन कब होगा, रैपिड इजेक्शन फेज स्टार्ट होगा। तो जैसे जैसे जो प्रेशर इस वेंट्रिकल में था वही प्रेशर इसमें भी ट्रांसफ़र हो रहा होगा, ठीक है। तो जो प्रेशर यहाँ पे वेंट्रिकल का होगा ना वही इसका होगा, तभी ये दोनों कॉरिस्पॉन्ड कर रहे हैं थ्रू आउट द इजेक्शन फेज, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है कि जब इजेक्शन फेज कंप्लीट हो जाता है, हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि एओर्टिक वाल्व जो है ना क्लोज हो जाता है यहाँ पे, ठीक है, क्लोजर हो जाता है उसका। तो अब क्या होगा कि अब ये ब्लड जो है सारा इसमें आ गया, ठीक है। मैं इसको ड्रॉ कर देती हूँ, ठीक है जी। ये ब्लड जो है वेंट्रिकल से एओर्टा में एंटर हो गया, और इस मोमेंट पे जब ये एंटर हो जाएगा ना, फिर हमारे पास ये जो वेल्व्स होंगे ना एओर्टिक वाले, क्लोज हो जाएंगे, ठीक है। ये जी यहाँ पे क्लोज हो गए। अब जब ये क्लोज होंगे ना, तो इस मोमेंट पे जब ये ब्लड एंटर हो चुका है और वेल्व्स क्लोज हो चुके हैं, तो इस मोमेंट पे ना एकदम से एओर्टा में प्रेशर ना एकदम से ज़्यादा हाई हो जाएगा, जिसकी वजह से एक ब्लिप बनेगा हमारे पास। ये देखो, ये देखें, पहले एओर्टिक राइज हो रहा था, फिर फॉल हो रहा था, लेकिन एकदम से ये जो इंक्रीज़ आया ना, ये क्यों आया, क्योंकि एओर्टा में ब्लड जा चुका है एंड वेल्व्स क्लोज हो गए। इसकी वजह से एक प्रेशर, एक इंस्टेंट, एक ट्रांजिएंट प्रेशर इंक्रीज़ आया, ठीक है। इसको हम कहते हैं इंसिस्यूरा, या इसको हम डायक्रोटिक नॉच भी कहते हैं, सही है। तो ये एओर्टिक की लाइन देखें कैसे आई, यूँ आई, तो इसका ये डायक्रोटिक नॉच बनी। और फिर जब ये अब इसके बाद ये जो है ना, इट विल स्टार्ट डिक्लाइनिंग। क्यों डिक्लाइन होगा, क्योंकि ब्लड जो है अब एओर्टा से आर्टरी में जाने लगेगा। जब ब्लड ही नहीं रहेगा तो प्रेशर कहाँ का, ठीक है, तो प्रेशर भी कम होने लग जाएगा यहाँ पे। तो ये एओर्टा के बारे में था। अच्छा, एक और चीज़ मैं पिछली वीडियो बताना भूल गई थी। अब रिलेशन ऑफ दीज, ऑल ऑफ दी विद द क्या कहते हैं, ईसीजी, ये पढ़ना समझना बहुत ज़रूरी है। आईवीसी कब स्टार्ट होगा, जब आर वेव की जो है ये पूरी आ गई है हमारे पास पीक, ठीक है। उसके बाद ओपनिंग ऑफ ये कब हो रही है, ऑलमोस्ट इधर हो रही है, ठीक है। इसको छोड़ दीजिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है। क्लोजर कब होगा, जब टी वेव एंड हो जाएगी तब, ठीक है। इसको प्लीज़ रिलेट करके पढ़ना ज़रूरी है, वरना फिर एमसीक्यूज़ नहीं हो सकेंगे। एमसीक्यूज़ में ऐसी फजूल सवाल पूछते हैं। अच्छा, हार्ट साउंड भी देख लेते हैं। S1 साउंड कब प्रोड्यूस हो रही है, S1 प्रोड्यूस हो रही है जब माइट्रल वाल्व वाला क्लोजिंग, ठीक है। उसके बाद कौन सा फेज स्टार्ट हो गया, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। इस तरह के एमसीक्यूज दे देते हैं कि S2 मार्क्स द बिगिनिंग ऑफ व्हाट, ठीक है। इसी तरीके से S2 डिस्कस कर लेते हैं। S2 कब बन रहा है, जब एओर्टिक वाल्व क्लोज हो रहा था। अब S2 के क्लोजर के बाद कौन सा फेज आ रहा है, आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। तो ये एमसीक्यू दे देंगे कि विच द साउंड ऑफ S2 मार्क्स द बिगिनिंग ऑफ व्हाट, ठीक है। हमारे पेपर में भी आया था आई गेस, ठीक है। S1 S2 S3 जो है, और S4 जो, ये नॉर्मल साउंड नहीं है। S3 जो है हैवी एक्सरसाइज में होता है, जब एक्सरसाइज ज़्यादा कर रहा होता है ना बंदा, तो ब्लड रैपिडली वेंट्रिकल में आ रहा होता है, तो उस रैपिड की वजह से ना यहाँ पे साउंड प्रोड्यूस होता है S3, ठीक है। बच्चों में होता है ये, बड़ों में नहीं होता नॉर्मली, सिर्फ एक्सरसाइज के दौरान होगा। और S4 जो पैथोलॉजिकल है, ये कब होता है, जहाँ पर वेंट्रिकल की हाइपरट्रोफी हो जाती है ना, तो एट्रिया को ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ता है। देखो S4 जो है कॉरस्पॉन्डिंग विद द ए वेव ना, तो यानी कि एट्रिया जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, इस दौरान एक साउंड प्रोड्यूस होगी S4, क्योंकि वेंट्रिकल इतना हाइपरट्रोफी कर चुका है कि इसको ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ा, तो उसकी वजह से S4 बनती है हमारे पास, ठीक है। अच्छा, और एक और बात कि जो एट्रिया की जो लाइन होती है उसको हम वेनस पल्स प्रेशर कर्व से मेजर करते हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें हो गई अबाउट द कार्डियक साइकिल। आई होप समझ में आया हो। एंड इफ़ यू वांट टू गिव एनी सजेशन, एनी कमेंट्स, सो द कमेंट सेक्शन इज़ ओपन फॉर यू ऑल। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग, शेयर इट विद योर फ्रेंड्स। बाय बाय।